हेलो गाइस, ये देख सकते हैं ये है स्प्लेंडर का ऑयल पंप। तो ये पूरा जाम हो गया है और जाम देख सकते हैं ये पूरा घूम नहीं रहा है। बहुत ताकत लगाते हैं फिर भी नहीं घूम रहा है। ये पूरा मोबिल ना होने की वजह से पूरा सीज हो गया। तो चलिए इसको हम खोलकर 3 स्क्रू है, इसको खोलकर इसको हम पूरा पेट्रोल से धोकर इसको पूरा हम ऑयल पूरा डालकर अंदर उसको हम फिर से रिपेयर करते हैं। तो चलिए देख सकते हैं पूरा सीज हो गया है, पूरा जाम हो गया है पूरा। इसीलिए ऑयल हेड पर बहुत कम चढ़ रहा था। देख सकते हैं हमने गियर को निकाल लिया है। दूसरा गियर है, ये हमारा 2 गियर है और एक इसमें पुल्ली है। इसको हम धो लेते हैं पेट्रोल से। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें।